हेलो फ्रेंड कौन आपण फोन स्पीकर रो साउंड आसुनी किंबा बहुत स्लो सुना जाउची ठीक रे साउंड सुना जाउनी तो केमी से आपण निज फोन स्पीकर को ठीक करि परिबे जेकोनोसी कंपनी रो फोन हो 2 मिनिट भितर स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक करि परिबे निज फोन स्पीकर को नुआ फळिया बनै परिबे माने जसे बेले आपण नुआ फोन नेइथिले स्पीकर रो जेमिति साउंड सुनिबा को मिलुतला ठीक सेमिति आपण फोन स्पीकर रो आपण को पुनी साउंड सुनिबा को मिलिबो जसे आपण जानिया पई चाहउछन केमिति फोन रे स्पीकर प्रॉब्लम को ठीक नहीं पारि से यहाँ से फ्री को शेष पर्यंत देखु। हेलो फ्रेंड मो ना सत्य आपन समस्त को स्वागत करुँच मोर ओपनाल टीए पड़ियारी वीडियो स्टार्ट करने आगु गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय वीडियो रे लाइक करेंगे चैनल को प्रथम थर आसले चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन टी ऑल सिलेक्ट करने को जमार भूलेबे नाही। आसंदो फ्रेंड मु आपन को जणाई दउची फोन स्पीकर प्रॉब्लम को केमिति ठीक कर नहीं पारिबी तो मु आपन किछि ट्रिक बतैबी। प्रथम ट्रिक निज फोन रे जेकोनोसी ब्राउजर को ओपन करी क्रोम ब्राउजर ओपन करनियंतु तापर एठी सर्च करने भी फिक्स माय स्पीकर लिखिक सर्च करी ये प्रथम वेबसाइट लिंक ओपन करनियंतु वेबसाइट ओपन कला परे फ्रेंड कौन हुए फोन स्पीकर रे डस्ट पार्टिकल पानी पशि जाए जो स्पीकर ठीक रे साउंड सुनिबा को मिलेनी ठीक अच्छी तो ये वेबसाइट ओपन कला परे प्रथमे निज फोन रे वॉल्यूम फुल करी वॉल्यूम फुल कला परे एठी आपण देखुचंदी ए बटन ऊपर क्लिक करेंगे एठी क्लिक कला परे स्पीकर गोटे साउंड आपन को सुनिबा को मिलिबो गोटे मिनिट पर्यंत प्ले करी स्पीकर गोटे साउंड आसीबो सा परे स्पीकर रे जहाँ पे डस्ट पार्टिकल पानी पशि सब बाहरी स्पीकर एठी क्लीन हो तो ये आप क्लिक करके गोटे मिनिट वेट करार अच्छी तापर आप स्पीकर क्लीन हो ठीक अच्छे तो ये मुझे प्ले करके शुणी पारिनी आप समस्त जानते चैनल रे कॉपीराइट इश्यू हो पारे ठीक अच्छे। प्रथम ट्रिक रे कौन हम स्पीकर आप क्लीन कर नहीं पारे क्लीन कर सारापर एवं मुझे सेकेंड ट्रिक बतैबी जहाँ को कलापर स्पीकर साउंड बूस्ट हो सेटिंग करने निज फोन रे सेटिंग्स ओपन करी सेटिंग ओपन कलापर स्क्रोल करके तलक आसबे ये देखिए ऑप्शन से साउंड एंड वाइब्रेशन ये ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। फ्रेंड सेटिंग कौन बसे पाखर गोटे छोटिया रिक्वेस्ट निश्चय फ्री लाइक करेंगे आपण लाइक आमको मोटिवेट मिले निहासी फ्री को निज सांग मान सहित व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक ग्रुप रे शेयर करेंगे से निज स्पीकर प्रॉब्लम को बहुत सहज ठीक कर नहीं पारे। साउंड एंड वाइब्रेशन ये सेटिंग आसला स्क्रोल करके तलक आसबे तले देखिए ऑप्शन से साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स ये ऑप्शन सिलेक्ट करी सिलेक्ट कलापर ये देखिए ऑप्शन देखा मिले एड ऑफ साउंड ये ऑप्शन सिलेक्ट करी सिलेक्ट कलापर ये आप देखिए सेटिंग बंद थी ये सेटिंग वेस्ट ऑन करी ऑन कलापर तले देखिए ऑप्शन अच्छे एड ऑफ साउंड फॉर सिलेक्ट करी ये आप देखिए ओनली मीडिया ओनली कॉल्स रे सिलेक्ट थी ये कौन करेंगे मीडिया एंड कॉल्स ये ऑप्शन सिलेक्ट करी ये ऑप्शन सिलेक्ट कलापर कौन हम स्पीकर साउंड बहुत गुणा बढ़ी जिते आप कल कथा हमें ऊपर स्पीकर आपको ठीक है साउंड शुणा मिले तल स्पीकर ठीक है साउंड आसपर तले देखिए तीनोटी ऑप्शन देखा मिले अंडर 30 इयर्स ओल्ड 30 to 60 इयर्स ओल्ड ओवर 60 इयर्स ओल्ड ये अंडर 30 इयर्स ओल्ड रे सेट थी कौन करी ओवर 60 इयर्स ओल्ड ये ऑप्शन सेट करेंगे एवं कौन हम आपण फोन को लगे आपण एज ओवर 60 इयर्स ओल्ड हो सारी आपन कौन कम शुणा जाऊँगी तो अधिका साउंड दरकार सेमिस कौन स्पीकर साउंड बहुत पुस्ट हो जदि आप ओवर 60 इयर्स ओल्ड रे सेट करके रखुंट ताले आपन फोन स्पीकर साउंड बहुत गुणा बढ़ी ये सेटिंग कर सारापर नंबर 3 ट्रिक जन दूसरी जहाँ जब आप निज फोन में थे करेंगे ताले आप फोन स्पीकर डीजे भाया हो डीजे भाया साउंड आपको शुणा मिले तो ये पूरा बैक करी फोन रे प्ले स्टोर ओपन करी तले देखिए सर्च अच्छी सर्च रे क्लिक करी ये सर्च करने भी वॉल्यूम बूस्टर सबुठार ऊपर देखिए ये एप्लिकेशन देखा मिले वॉल्यूम बूस्टर गुड सेफ ठीक अच्छे यही आप डाउनलोड करेंगे मुझे रेटिंग देखा दूसरी 4.3 रेटिंग अच्छी 5 कोटी अधिका डाउनलोड कर सारी ठीक अच्छे तो ये आप डाउनलोड करने भी ओपन करने ओपन कलापर ये परमिशन अलाउ करी ऐप ये पूरा ओपन हुए नहीं ये छोट साइज रे ओपन हुए तो ये देखिए सेटिंग ऑप्शन अच्छी सेटिंग ऑप्शन क्लिक करेंगे तले ऑप्शन से सेटिंग्स रे पुणी क्लिक करी ये दुईटी ऑप्शन टिक ऑप्शन लगे तले ऑप्शन अच्छे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट ये ऑप्शन क्लिक करेंगे तो ये आप देखिए आगर 60% सेट थी ये 100% करेंगे ना स्पीकर डैमेज हो पारे तो 60% ही सेट करके रखिए तापर ये बैक करी वॉल्यूम 100% करेंगे किसी प्रॉब्लम हेनी तले ऑप्शन अच्छी बूस्ट
तो ये कौन करेंगे प्रथमे 20% सेट करेंगे ठीक अच्छे 20% सेट कलापर एवं निज फोन गोटे म्यूजिक प्ले करके शुणवे एवं स्पीकर रो ठीक साउंड शुणा जाऊँगी ना जाऊ ना चेक करेंगे जदि स्पीकर रो ठीक साउंड आसला ताले आपन आउ किसी सेटिंग निज मोबाइल करवा दरकार नहीं जदि आपको लगुच तथापि स्पीकर रो कम साउंड आसूसी ठीक साउंड आसुनी कौन करेंगे ये ऐप को पुणी ओपन करेंगे तापर ये पुणी 30% सेट करेंगे म्यूजिक प्ले करके शुणवे तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस करके बढ़ेबे डायरेक्ट ये फुल करेंगे ठीक अच्छे फुल करेंगे जो ताले स्पीकर रे प्रॉब्लम हो पारे जदि 30% आपको लगुच कम ताले पुणी 40% सेट करेंगे एवं आप म्यूजिक प्ले करके जब शुणवे ताले देखिए आपन फोन स्पीकर नुआ भाया डीजे भाया आपन फोन स्पीकर साउंड शुणा मिल केवल 3टी सेटिंग निज फोन थरी कर नियंतु देखिए स्पीकर जहाँ भी प्रॉब्लम अच्छे सब ठीक हो जदि आपन वीडियो भल लगे वीडियो किसी भी जन मिलला निहाती फ्री लाइक करेंगे शेयर करेंगे जय जगन्नाथ।